गाय के साथ डेयरी फार्मिंग शुरू करने में खर्च और कमाई। यदि आपके पास जमीन है तो उस पर गाय के लिए शेड बनाने में खर्च लगभग 50 से 60 हजार। यदि आप 10-10 लीटर रोज दूध देने वाली गाय लेते हैं तो आपको प्रति गाय 50-60 हजार रुपये खर्च होंगे, यानी आपको 5-6 लाख रुपए खर्च करने होंगे। वहीं सरकार की तरफ से आपको 2 से 3 लाख रुपए तक की सब्सिडी मिल जाएगी। वहीं गायों की देखभाल करने, चारा आदि खिलाने में आपको प्रति गाय हर महीने करीब 1500 रुपए का खर्च आएगा, यानी 10 पशुओं पर आपको लगभग 15 हजार रुपए हर महीने खर्च करने होंगे। यदि 10 गायों